बहकी सभी जुबां हैं, हम हैं हजारों में। हाय गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो अभी सुबह मतलब क्या कितने बजे आया था तू घर पे? 9:30 बजे ये लड़का आ गया था। इसका कुछ काम धाम था, वो हुआ नहीं। मेरे घर में आके GTA 5 खेल लिया कुछ देर, और अभी हम लोग जा रहे हैं। कल एक लेंस आया था एक दोस्त के पास से मेरे पास, तो वही उसको रिटर्न करेंगे और कुछ टिफिन वगैरह भी कर लेंगे। बहुत भूख भी लगी है सुबह, तो चलो जल्दी चलते दुकान के पास। की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत। तो अभी हम और दीपांजन जाएंगे, मतलब कहीं एक जगह पे जाएंगे। तो अभी का जो सीन है मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूँ। अभी वो, हम और धुवो शायद जाएगा, तो ये तीनों हम लोग जाएंगे। उन दोनों का कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था धुवो का, तो उसको देख के दीपांजन ने बोला भाई मेरे को बना दे। मैंने बोला ठीक है चल आज चलते। बहुत दिनों से बोल रहा था, 2 दिन लेंस वगैरह नहीं था मेरे पास, तो अभी आया है, तो अभी चलते। धुवो भी शायद ज्वाइन होगा वहाँ से, तो चलो जल्दी निकलते हैं इधर से। अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। सहनी हमें सजा है, हम हैं बाजारों के। सबकी नजर यहाँ है, हर चीज राज है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत। अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। ऐसी जिंदगी हम छिपाए, हम नहाए, हम नहाए। ऐसी जीत छिपाए, ऐसी जीत हम न पाए। ऐसी जिंदगी हम छिपाए, हम नहाए, हम नहाए। ऐसी जीत छिपाए, ऐसी जीत हम न पाए। ऐसी जीत ना छिपाए, ना छिपाए, ना छिपाए। ऐसी ना छिपाए, ना छिपाए, ना छिपाए। अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। सहनी हमें सजा है, हम हैं बाजारों के। सबकी नजर यहाँ है, हर चीज राज है। अब है जो है वो समा है, तुम रह
सकी तो रबा है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी। কাজটা বন্ধ কর, কাজ করে ভালো হবে না। হ্যাঁ কি ভিডিও করছে না আমার বুঝতে পারছি না। কেমন করছিস? ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए, তোরা কি করলি? ওখানে হাতে দিয়ে কি করলি রে? তোরা কি করলি ওখানে হাত দিয়ে? हम ना হ্যান্ডেলে হাত দে। হ্যান্ডেলটা হাতে দিয়ে। ऐसी जीत छिप অবশ্যই ডক্টর छिपाए, নিয়ে ऐसी जीत हम न पाए, কাটে। ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए, ওই দেখ हम ফরেস্ট। ना आए आए तो आए अभी हम जो है हम लोगों का हो गया शूट कंप्लीट। तो अभी हम लोग जाएंगे घर की तरफ। तो पीछे भैया भैया सब लोग खड़े हैं जो लोग वीडियो कर रहे थे अभी। तो बिहाइंड द सीन बहुत कुछ दिखाया हमने। तो अगर ये सब का जो अगर मतलब मेन वीडियो देखना है तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम फॉलो भी कर सकते हो। तो वहीं पे पूरा का पूरा फुल वीडियो आएगा। यूट्यूब में शॉर्ट्स में भी मैं डाल दूँगा थोड़ा थोड़ा काट के। तो चलो अभी के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तो चलो।